أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله آج پہلی دفعہ میں اردو میں تقریر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اس تقریر کے شروع میں ہی میں آپ سے کچھ باتوں کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں پہلی بات تو یہ کہ میری اردو بہت خراب ہے اور میری بھرپور کوشش کے باوجود کہیں نہ کہیں انگریزی آ ہی جائے گی اور اس سلسلے میں میں نے کچھ پہلے بھی تجربے کرنے کی کوشش کی ہے بڑے ناکام تجربے رہے ہیں لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے کسی طرح ہمت کرا کہ اس دوبارہ آپ کے سامنے کھڑے ہونے کا اور بیٹھنے کا اور اس تقریر کا موقع دیا ہے تو میری پہلی دعا تو یہ ہے کہ میری زبان میں فراوانی رہے اور جو باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ واضح طور پر کر سکوں دوسری بات یہ کہ اسی سلسلے میں میں آپ کو ایک کہانی تھوڑی سی چھوٹی سی سنانا چاہتا ہوں میرے ایک کزن ہیں بڑے بھائی کی طرح ان کی اردو کافی اچھی ہے تو ہم بیٹھے آپس میں ایک دفعہ روڈ ٹرپ پہ ہم تھے اکٹھے جا رہے تھے تو میں نے کہا چلیں بھائی اگلا ایک گھنٹہ صرف اردو میں بات کرتے ہیں انگریزی کا ایک لفظ نہیں استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے کہتے ہیں یار دیکھو یہ بہت ڈیفیکلٹ ہو جائے گا کیونکہ جو ووکیبولری ہے نا اردو کی اس میں بڑی ساری کمپلیکیشنز ہوتی ہیں اور اس وجہ سے کبھی کبھی انگلش کے ورڈز انسرٹ کرنے پڑتے ہیں تو خیر اسی طرح کی انسرشنز میری بھی ہوں گی تو اتنا تو آپ کے ساتھ میرے ساتھ صبر کرنا پڑے گا انشاءاللہ تعالی دوسری بات یہ کہ میرے نزدیک عام لوگ آپس میں جب اردو میں بات کرتے ہیں تو اس قسم کی انگریزی کا عمل دخل ہماری باتوں میں ہوتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے میری تقریر ایسی تو ہوگی نہیں جیسے کہ آپ کو اگر اردو میں تقریریں سننے کی عادت ہے تو جو ہمارے بہت مبلغین ہیں بہت اردو میں جن کی فصاحت ہے بہت خستہ اردو ہے صاف اردو ہے جن کا تجربہ ہے سالوں کا اردو میں تقریر دینے کا ویسی تو یہ تقریر ہوگی نہیں اور جن لوگوں کو واقعی اردو کا ذوق ہے ان کے تو شاید پیٹ میں درد بھی ہو جائے آج کے بعد ٹھیک ہے لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود میں اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ میں یہ تقریر کر کیوں رہا ہوں اور اس پروگرام کو میں اردو میں کرنا کیوں چاہتا تھا پہلے تو اس بارے میں مجھے بہت دفعہ ریکویسٹ آئی بہت دفعہ لوگوں نے درخواست کی انٹرنیٹ پہ پاکستان سے انڈیا سے کہ آپ اردو میں بیان دیں آپ کی انگریزی ہمیں سمجھ نہیں آتی آپ بہت جلدی بولتے ہیں اور اس بارے میں مجھے کافی دفعہ کمپلینٹ جو ہے خطبوں کے دوران بھی ہوئی بعد میں آ کے جو ہمارے بزرگ حضرات ہیں انہوں نے کہا کہ آپ بہت تیز بولتے ہیں میری ویسے ہی انگریزی خراب ہے اور پھر اوپر سے آپ تیز اتنا بولتے ہیں تو آپ اردو میں دیا کریں کبھی کبھار بیان تو میں نے سوچا کہ میرے اردو میں بیان دینے کا فائدہ کیا اردو میں اتنا مواد موجود ہے اتنے درس القرآن اتنے درس الحدیث درس سیرت اس میں کوئی کمی تو ہے نہیں لیکن ایک موضوع جو میرے نزدیک جس میں کمی ہے جس پہ اس موضوع پہ بحث نہیں ہوئی اور یہ صرف اردو کا مسئلہ نہیں ہے یہ تمام غیر عربی زبانوں کا مسئلہ ہے ایک خاص موضوع ہے جس پر صرف عربی میں آپ کو بحث ملتی ہے قرآن کے متعلق اور باقی زبانوں میں نہیں ملتی اور وہ موضوع ہے قرآن کی خوبصورتی کا قرآن کے جمال کا آپ کسی بھی زبان سے متعلق ہوں اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ نے بچپن سے ایک دو چیزیں قرآن کے بارے میں سیکھی ہیں ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور یہ کلام اتنا کامل ہے اور اتنا اب میں انگریزی کا لفظ استعمال کرنے والا ہوں اتنا پرفیکٹ ہے کہ اس میں کوئی غلطی کا امکان ہی نہیں ہے اور اس میں ایک حرف اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتا ایک لفظ اپنی جگہ سے نہیں موو کر سکتا اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ جو عربی کے شاعر تھے اس زمانے کے وہ بہت ہی زبردست بہت فصیح مبلغ وہ بھی قرآن کے سامنے بالکل عاجز ہو گئے قرآن کا جواب نہیں دے سکے قرآن نے کیا کہا تھا اسی طرح اگر واقعی اس میں شک ہے تو اس طرح کی کوئی سورت لے آؤ اور قرآن کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے آپ بتائیں
सूरह कौसर कितनी कितनी आयत हैं सूरह कौसर में? 3 आयत हैं, एक लाइन नहीं बनती, 2 लाइनें बनती हैं बस, एक सफ़र भी नहीं बनता। अब अरबों के सामने एक बहुत सीधी सादी चॉइस है, या तो आप 3 लाइनें बना दें, या आप तलवार उठा लें, या आप अपने लोगों को कत्ल करना शुरू कर दें, यू नो अपने अंदरूने में यू नो अंदरूनी जंग हो जाए उनके दरमियान। और उनके लिए जंग करना आसान था, एक सूरत बनाना मुश्किल था। यही बात हुई ना, एक सूरत का बनाना, कुछ यू नो 10 सूरतें, फिर उसके बाद एक सूरत, 10 आयतें, कुछ बनाना उनके लिए मुश्किल था, इनमें से कोई चीज़ नहीं कर सके वो। और ये बात हम शुरू से सुनते आए कि कुरान बहुत ज़बरदस्त है, इसमें तो कोई खलल है ही नहीं, और इसकी खूबसूरती और इसकी ताकत और इसका असर, लोग सुनते थे और उनकी ज़िंदगी एक दफ़ा सुनने के बाद बिल्कुल बदल जाती थी। ये बातें मैंने भी सुनी हैं और आपने भी सुनी हैं, लेकिन इसमें एक मसला है, ख़ासकर गैर अरब के लिए, और आजकल तो मैं कहता हूँ अरबों के लिए भी यही मसला है। वो ये है कि मैं आपको मिसाल देता हूँ, कोई आपसे कहे यार मैंने एक ये फ़िल्म देखी थी बड़ी ज़बरदस्त, ओए होए इससे अच्छी तो फ़िल्म है ही नहीं, कोई कहे आपसे, फिर एक और आपसे वही कहे बड़ी ज़बरदस्त फिल्म थी, ओह मज़ा आ गया, फिर एक और कहे आपने नहीं देखी फिल्म, आपने फिल्म के बारे में कुछ पढ़ा है, आपने कुछ सुना है, और आप जाके दूसरे से कह दें यार वो फिल्म जाना है बड़ी ज़बरदस्त है, ओह बहुत ही ज़बरदस्त, उससे अच्छी तो कोई फिल्म है ही नहीं, आपने देखी है नहीं देखी? नहीं, आपको उस फिल्म का कोई तजुर्बा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा जाके फिल्में देखें आप, मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, ओके लेकिन आपको इस बारे में कोई अपना खुद डायरेक्ट तजुर्बा, कोई डायरेक्ट एक्सपीरियंस नहीं है, आपका कोई तजुर्बा नहीं है। हमारा तजुर्बा जो कुरान के साथ है, हमारा जो ताल्लुक ज़्यादा अक्सरियत का हमारी कुरान के साथ है, वो किस तरह से है? या तो दर्स है, कोई कुरान को समझा रहा है, या तर्जुमा पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, या तर्जुमा पढ़ रहे हैं। फिर हमारे यहाँ एक बहुत आम जो है ख्याल है कि अरबी के बहुत सारे अल्फाज उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं, तो कुरान जब सुनने में आता है तो काफ़ी सारे अल्फाज हमें जाने पहचाने लगते हैं, तो यार मुझे तो कुरान आता है, समझ में आ जाता है, काफ़ी समझ में, तो 70-80% समझ आ जाता है। मैंने बहुत लोगों से सुना है, खासकर उर्दू बोलने वालों से, कि हमें तो कुरान बहुत अच्छी तरह समझ आता है माशाल्लाह, उसमें तो हमारी इतनी मुश्किल है नहीं हमारे लिए। मैं आपको एक बात बताऊँ, उर्दू और अरबी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, यहाँ तक कि अल्फाज के मानों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक एक लफ्ज़, कुछ अल्फाज हैं और वो भी कम नहीं है जिनमें जो अरबी का माना है वो उर्दू का माना है, ठीक है वो हैं, लेकिन सैकड़ों अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू में एक मायने देते हैं और अरबी में बिल्कुल ही दूसरे मायने देते हैं, उसका उससे कोई ताल्लुक है ही नहीं। तो आप कुरान समझ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, और उसमें आपने वो लफ्ज़ सुना जो आपने कभी उर्दू में भी सुना हुआ है, और आप समझे कि ये तो मुझे समझ आ गया, समझ नहीं आया। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ, हल जज़ा उल एहसानी इल्ल एहसान फ़बी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, इन आयात का ख़राब तर्जुमा ये होगा, एहसान का बदला तो एहसान ही होगा, हल जज़ा उल एहसानी इल्ल एहसान, ख़राब तर्जुमा है, ग़लत तर्जुमा है, सिरे से ग़लत है, क्योंकि उर्दू का लफ्ज़ एहसान और अरबी का लफ्ज़ एहसान ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर मैंने आप पर एहसान किया, और इंग्लिश में से क्या कहते हैं, मैंने आप पर कोई एहसान किया, आई डिड यू व्हाट, डिड यू फेवर, एहसान का मतलब किसी ने किसी के लिए भलाई की, किसी ने किसी का के लिए कोई ऐसी चीज़ की जो उसको करनी नहीं चाहिए थी, लेकिन उसने अपने तौर से यू नो एक्स्ट्रा कोई चीज़ कर दी, किसी पर कोई इनाम कर दिया, किसी को तोहफा दे दिया, किसी को माफ़ कर दिया, ऐसी चीज़ नहीं जो आपको करनी चाहिए थी। मसलन आप सुबह जॉब पर जाते हैं तो आप अपनी कंपनी पर एहसान नहीं कर रहे, ठीक है ना, लेकिन अगर आपको दोस्त कोई कॉल करता है, कहता है यार मैं एयरपोर्ट पर हूँ, मैं फंस गया हूँ, गाड़ी ख़राब है, आ जाओ, तो आप उस पर एहसान कर रहे हैं। अरबी का लफ्ज़ एहसान उस वक्त इस्तेमाल होता है जब इंसान अपनी बेहतरीन कोशिश किसी काम में लगा दे, यानी मैंने जो कर सकता था मैंने किया, उससे ज़्यादा मेरे मुझ में मेहनत की सलाहियत थी ही नहीं, तब कहते हैं कि मैंने एहसान किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हल जज़ा उल एहसान ही इल्ल एहसान, बेहतरीन अमल, बेहतरीन कोशिश, बेहतरीन अमल और बेहतरीन कोशिश का कि क्या जज़ा होनी चाहिए, तुम्हें तो बेहतरीन ही मिलेगा, तो वहाँ मामला बेहतरीन का है, हमारे यहाँ मामला किसी पर एहसान करने का है, फ़र्क हो जाता है अरबी में और उर्दू में। और ये सिर्फ एक छोटी मिसाल है, इसकी सैकड़ों मिसालें कुरान में भी हैं और अरबी ज़बान में भी हैं। ये एक्चुअली क्योंकि मैं अरबी ज़बान का भी तालिबे इल्म हूँ, अरबी सीखने में क्योंकि मेरी पहली ज़बान दूसरी ज़बान उर्दू है, तो उर्दू में जो अल्फाज जो हम सुनते आते हैं और हमें उनकी आदत पड़ जाती है ना,
तो उन अल्फाज को हम कभी कभी अरबी में इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं जब अरबी सीखते हैं तो, और वो अरबों को समझ नहीं आती सिरे से। जैसे मैं अभी पिछले कुछ सालों में जो मिस्र में इनकलाब आया है, इनकलाब को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? रेवोल्यूशन कहते हैं। इनकलाब को अरबी में सौरा कहते हैं, सौरा। अब उनके यहाँ लफ्ज़ इनकलाब है, लेकिन उनके यहाँ इनकलाब का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जब आप कहीं जा रहे हों और मुड़ के आप वापस आ जाएं, मुड़ के वापस आने को इनकलाब कहते हैं। उनके यहाँ इनकलाब को इनकलाब नहीं कहते, उनके यहाँ इनकलाब को सौरा कहते हैं, सौरा। ओके, अब मैं अपने उस्ताद से बात कर रहा हूँ, हाज़ल इनकलाब अज़ीम जिद्दन, ओ हंस हंस के उनके पेट में दर्द हो गया, लम यनकलिबू वो कहते हैं, वो वापस मुड़ के नहीं भागे यार, उन्होंने लड़ाई की आगे जाके। हम वो लफ्ज़ इस्तेमाल करें तो उसके मायने बिल्कुल उल्टे निकल आते हैं। तो ये पुराना मसला भी है और आजकल का जदीद मसला भी है कि इन अल्फाज से हम पर हमें ये गैर सही एतमाद नहीं होना चाहिए कि हमें अरबी समझ आ गई और कुरान समझ में आने लगा है। लेकिन इसके बावजूद एक दर्जा और भी है, आप में से कुछ हजरात ऐसे हैं, कुछ बहनें ऐसी हैं, कुछ भाई ऐसे हैं जिन्होंने कुछ ना कुछ अरबी पढ़ी है, कुछ ना कुछ सीखी है, और कुछ ना कुछ सीखने के बाद भी इंसान में एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, एक अच्छी एहसास होता है कि चलो कुछ ना कुछ समझ में आ रहा है। और वो कुछ ना कुछ समझ में आना वो एक सतह ही चीज़ है, जैसे समुंदर की सतह होती है ना। आप कहें कि मैंने समुंदर जो है, आई हैव एक्सपीरियंस दी ओशन, मैंने जाके समुंदर देखा है, मैंने देखा है, आपने देखा नहीं, आपने सिर्फ सतह देखी है। किसी ने अंदर गोता लगाया हो, किसी ने सबमरीन से जाके 2-3 मील अंदर गहराई देखी हो, उसने समुंदर देखा है, आपने भी देखा है, लेकिन कहाँ तक देखा है? सतह तक देखा है। यही मामला कुरान का है। अरबी जबान बहुत गहरी जबान है और इस बारे में जब भी कभी बात होती है तो बस यहीं तक बात रुक जाती है कि यार बहुत अफसोस हुआ ये बात समझ सुन के कि आपको अरबी नहीं आती। इस कुरान की असल खूबसूरती, इसका असल जमाल तो अरबी में है, तो जब तक आप अरबी नहीं सीखेंगे आपको इसका कोई इस बात से आपका कोई वास्ता है ही नहीं। इसलिए इस मौजू पर बहुत कम बात दूसरी ज़बानों में होती है, इस पर ज़्यादातर बहस, ज़्यादातर इस पर जो किताबें लिखी गई हैं, जो तकरीरें की गई हैं, वो अरबी में की गई हैं। लेकिन जब पहली दफ़ा मैंने इस मौजू को पढ़ना शुरू किया अरबी में, और जिन जिन किताबों से, जिन जिन उलमा से मैंने इस मौजू पर फ़ायदा उठाने की कोशिश की, मुझे पहली दफ़ा एहसास हुआ कि जो हम बात कहते आते हैं ना कि इसका एक एक लफ्ज़ अपनी जगह पर है, और आप उसको एक लफ्ज़ को आप अपनी जगह से दूसरी जगह नहीं रख सकते, जो दावा सुना था शुरू से, उसका सबूत पहली दफ़ा मैंने अरबी पढ़ने के बाद देखा। और फिर मुझे एहसास हुआ कि इस बात की अहमियत सिर्फ उन लोगों के लिए ही नहीं है जो मेहनतें लगा के, 10 साल लगा के, 5 साल लगा के अरबी सीखें और फिर आखिरकार उनको इसका कुछ ज़ौक मिले। इसमें से कोई ना कोई चीज़ अंग्रेज़ी में भी मौजूद होनी चाहिए, इंग्लिश में भी, उर्दू में भी होनी चाहिए, फ़ारसी में भी होनी चाहिए, तुर्की में भी होनी चाहिए, तमाम ज़बानों में होनी चाहिए, क्योंकि इंसानियत का हक है कि देखिए इस किताब का मौजज़ा है क्या। असल में 1400 साल से ज़्यादा गुजर चुके हैं और हमारा एतमाद ये रहा है कि इसकी ज़बान, कुरान की ज़बान, अल्लाह ताला का कलाम इतना इतना आली है, इतना ऊंचा है कि इंसान उसका मुकाबला कर ही नहीं सकता, इंसान के लिए मुमकिन ही नहीं। लेकिन ये दावा खाली दावा है, इसका हमें कोई ज़ौक नहीं है जब तक इसमें इस बारे में हम कुछ बहस ना कर लें। तो ये बहस जो मैं आज आपसे करने वाला हूँ इंशाल्लाह ताला, वो इस मौजू पर थोड़ी सी बहस है। इस मौजू में मैं भी आपके साथ गोता तो लगा नहीं सकता इतना गहरा, क्योंकि इसके लिए फिर मुझे जो बहुत गहरे मौजू हैं अरबी ज़बान के, उनका तो पहले मुझे सोचना पड़ेगा इसको अंग्रेज़ी में कैसे समझाते हैं, फिर मुझे सोचना पड़ेगा अच्छा उर्दू में कैसे समझाते हैं। लेकिन कुछ ना कुछ टेस्ट, कुछ ना कुछ ज़ौक मैं आपको आज देना चाहता हूँ इंशाल्लाह ताला, और उसके लिए मैंने आज शाम, मेरा नहीं ख्याल कि हम मुकम्मल कर सकेंगे, लेकिन कोशिश मेरी ये होगी कि आज कम अज़ कम आपको मैं फातिहा, सूरह फातिहा के बारे में कुछ लुगवी बातें दिखा दूँ, कुछ ऐसी चीज़ें दिखा दूँ जो आपने शायद पहले ना सुनी हो, जिसके बारे में बहस करना मेरे लिए भी मुश्किल है दूसरी ज़बान में और आपके लिए सुनना मुश्किल होगा। लेकिन मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि मेरे लिए ये समझाना आसान हो जाए और आपके लिए ये बातें समझना आसान हो जाए, क्योंकि मेरे नज़दीक इन बातों के समझने के बाद ईमान पर एक असर पड़ता है। असर यह पड़ता है कि हमारा ईमान सिर्फ कल्बी ईमान, रूहानी ईमान नहीं रहता, एक अक्ली ईमान बन जाता है कि मुझे वाकई अक्ली दलाइल के ऊपर मबनी ईमान है कि ये कलाम इलाही ही है, ये इंसान का कलाम हो ही नहीं सकता। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली बात हम शुरू करते हैं पहले अल्फाज से फातिहा के, जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे उलमा अहले सुन्नत वल जमा के उलमा के यहाँ इख्तिलाफ़ है
कि फातिहा की पहली आयत या तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है या अल्हम्दुलिल्लाह है। आपने भी यहाँ अमेरिका में, क्योंकि हमारे आइम्मा मुख्तलिफ ममालिक से हैं, कभी कभार किसी के पीछे नमाज पढ़ी होगी, जो जब यू नो जहरी नमाज है जिनमें ज़ोर से पढ़ा जाता है, माइक्रोफोन पे पढ़ा जाता है, उनमें उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह से क़िराअत शुरू की। कुछ बाज़ और ने कब से कहाँ से क़िराअत शुरू की, बिस्मिल्लाह से ज़ोर से क़िराअत शुरू की। आपको अजीब लगा होगा, हमारे यहाँ तो ये नहीं करते, लेकिन उनके मसलक में, उनके मज़हब में है कि बिस्मिल्लाह फातिहा का हिस्सा है, तो वो वहाँ से शुरू करते हैं। जिस बात जिस और दोनों आरा उलमा के यहाँ हैं और अहले सुन्नत के यहाँ हैं, लेकिन इनमें से इन दो रायों में से जिस पे मैं ज़्यादा मुतमइन हूँ पर्सनली, वल्लाहु तआला आलम, वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह पहली आयत है। उसकी कुछ दलाइल भी हैं, जैसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बड़ी हदीस, बड़ी मशहूर हदीस कुदसी है, कसम तो सलात बैनी व बैन अब्दी नस्फ़ैन, मैंने नमाज को अपने और अपने अपने बंदे के दरमियान में दो हिस्सों में मुनकसिम कर दिया, तकसीम कर दिया है नमाज को दो हिस्सों में। अच्छा, उस हदीस में फातिहा का जिक्र है, हदीस शुरू हुई है नमाज के बारे में, मैंने नमाज को दो हिस्सों में तकसीम किया है, लेकिन पूरी हदीस का ताल्लुक फातिहा से है। यानी अल्लाह ताला के रसूल के नज़दीक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के यहाँ नमाज में और फातिहा में फ़र्क ही नहीं है, नमाज का दिल फातिहा है। तो फातिहा को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, फ़निसफ़ुहाली व निसफ़ुहाली अब्दी, हदीस कहती है कि आधा इसका मेरे लिए है और आधा मेरे अब्द के लिए है, मेरे बंदे के लिए है। अच्छा, अब जब उस हदीस की शरह शुरू होती है तो पहला कलाम उसमें यह है, वह इफ़ाल अब्दु अल्हम्दुलिल्लाह, जब मेरा बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो बात कहाँ से शुरू हुई, अल्हम्दुलिल्लाह से। तो हदीस से दलील मिल गई कि असल इसकी बिदायत, असल शुरुआत फातिहा की वो है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा खैर, अल्हम्दुलिल्लाह के मायने क्या हैं, किसी को पता है? मुझ में बहुत सब्र है, मैं इंतज़ार का माशाल्लाह है, मुझे अंग्रेज़ी नहीं आती आज भूल गया अंग्रेज़ी। तमाम तारीफ अल्लाह के लिए, यह आधा तर्जुमा है, तमाम तारीफ और तमाम शुक्र, तमाम तारीफ और तमाम शुक्र अल्लाह ताला के लिए। हम्द के लफ्ज़ में, अरबी के हम्द के लफ्ज़ में दो चीज़ें शामिल हैं, अभी मैंने उन दो चीज़ों का आपके सामने जिक्र किया, वो क्या दो चीज़ें हैं, तारीफ और शुक्र। तारीफ़ और शुक्र दो अलग अलग चीज़ें हैं, तारीफ और शुक्र हमारे यहाँ दो अलग अलग चीज़ें हैं। आप जिसकी तारीफ करते हैं उसका शुक्र नहीं करते। आप फ़र्ज़ करें किसी घर की तारीफ़ कर रहे हैं, आप ड्राइव कर रहे हैं किसी खूबसूरत घर के पास से आप गुजरे, आपने घर की तारीफ की, बड़ा अच्छा घर है, आपने रुक कर आगे घर पर हाथ रख के उसका शुक्र अदा नहीं किया, आपने सिर्फ तारीफ़ की है, समझ रहे हैं ना। तो तारीफ़ करना और शुक्र करना दो अलग अलग चीज़ें। इसी तरह आप किसी का शुक्र भी कर सकते हैं और हो सकता है उसकी आप तारीफ़ ना करें, उसकी भी मैं आपको मिसाल देता हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनके बारे में अब ये तो इख्तिलाफ़ है कि उनके वो उनके वालिद का जिक्र है या उनके चचा का जिक्र है, आज़र जो कुरान में है, लेकिन आप किसी तरह भी मान लें, उनकी परवरिश तो आज़र ने की ना, और अल्लाह ताला ने कुरान में हुक्म दे दिया, वो सिर्फ हमें इस्लाम में ही नहीं दिया, तमाम रसूल को उनका जो इस्लाम था उन सब में एक ही हुक्म है, अनिश्कुरली वली वालिदैका का, मेरे शुक्रगुजार बनो और अपने वालदैन का शुक्रगुजार बनो, हमें शुक्रिया करना है अल्लाह ताला का और अपने वालदैन का। अच्छा, अगर हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद को ही मानते हैं आज़र, फ़र्ज़ करें, तो वो वालिद क्या ऐसा काम करता है जिसकी तारीफ़ की जाए? किस काम में लगा हुआ है वो, आपको पता है आज़र किस काम में लगा हुआ था? बुत बनाता था ना, बहुत मुशरिक था। लेकिन जब अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि वालदैन का शुक्र करो, तो उसमें क्या ये शर्त लगाई है कि अगर मुसलमान हो तो शुक्र करो, अगर तौहीद पर हो तो शुक्र करो, अगर ईसाई हो तो शुक्र मत करना, अगर यहूदी हो तो शुक्र मत करना? नहीं, उसमें तो कोई कैद नहीं है। अगर वालदैन हों तो शुक्र करो, यहाँ तक कि वह इंजा हदा का अला अंतुशरी का बीमा लैसा लक बिही इल्म, अगर तुम्हारे ख़िलाफ़ भी वो लगे रहें, तुम्हारे ख़िलाफ़ कोशिशें करें कि तुम भी शिर्क कर लो, तब भी उन बात मत सुनना उनकी, लेकिन शुक्रगुजार फिर भी तुम्हें होना है। तो शुक्र हो सकता है तारीफ़ के बग़ैर? क्योंकि आपके अगर वालदैन ऐसी बातें, ऐसे काम कर रहे हैं जिनकी तारीफ़ नहीं करनी चाहिए, हमें तो दीन में इसकी इजाज़त भी नहीं है कि हम किसी मुशरिक के शिर्क की तारीफ़ करें, यहाँ तक हमें इजाज़त नहीं है, लेकिन शुक्र फिर भी उसका करना है। दूसरी मिसाल मैं आपको कुरान से देता हूँ, फ़िरौन की। फ़िरौन ने अपने घर में किसे पाला है? मूसा अलैहिस्सलाम को। मूसा अलैहिस्सलाम सालों बाद वापस आ रहे हैं, और जब आपस में उनकी बातचीत पहले अरसे बाद हो रही है, तो फ़िरौन ने अपना एहसान जतलाया है, यू नो,
अलम नुरब्बिका फीना वलीदा वलबिस्ता फीना मिन उमरिका सिनीन, क्या हमने तुम्हें अपने साथ बच्चे की तरह नहीं पाला बड़ा बड़ा किया तुम्हें इस घर में, तुमने हमारे साथ इतने साल नहीं गुजारे, तुम ऐसे बात करते हो मेरे साथ, तुम्हें शर्म नहीं आई मेरे आगे इस तरह से गुस्ताखी करने की, इस तरह बात करते हो मेरे आगे। ये बात फिरौन ने की थी मूसा अलैहिस्सलाम से, कुरान में मौजूद है। और कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम ने इस बात का शुक्र भी अदा किया, वतिल्का निअमतुन तमन्नुहा अलैया, ये वाकई तुमने मुझ पर बहुत एहसान किया, मैं इस बात का एतराफ़ करता हूँ। अच्छा, मूसा अलैहिस्सलाम उसकी तारीफ़ तो कभी नहीं करेंगे, लेकिन अगर एहसान है तो करना क्या है? शुक्र। मेरा कहने का मकसद ये है कि तारीफ़ में और शुक्र में फ़र्क है, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। और जब हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो हमने क्या क्या चीज़ें शामिल कर दी? एक तरफ हम्द और दूसरी तरफ, एक तरफ तारीफ और दूसरी तरफ शुक्र, दोनों चीज़ें हमने मिला दी। अच्छा, अब अरबी की तरफ आइए ज़रा। अरबी में एक और लफ्ज़ है मदह, मदह इसे हम मदा कहते हैं उर्दू में, मदह का लफ्ज़ है अरबी में। मदह के मायने हैं तारीफ, मदह के मायने हैं तारीफ। अरबी में एक और लफ्ज़ है वो उर्दू में भी है, उसका अरबी का लफ्ज़ है सना, उसे हम सना कहते हैं। हम दो सना सुना है कभी? हम दो सना, तो सना भी तारीफ का लफ्ज़ है। तो अब मैं आज आपको कुछ अरबी के अल्फाज भी सिखा दूँ चलते चलते। हम्द का मायना क्या है? तारीफ। और अगर बहुत ज़्यादा तारीफ हो, बहुत बढ़ चढ़ के तारीफ हो, तो उसे सना कहा जाता है। मदह, मदह आम तारीफ, सना बहुत बढ़ चढ़ के, बहुत ही ज़्यादा तारीफ, मुबालगा करके तारीफ, मुबालगा आरई करके तारीफ, उसे सना कहते हैं। अच्छा, अगर कुरान कहता अलमदहु लिल्लाह, अलमदहु लिल्लाह, कहा तो यह है अल्हम्दुलिल्लाह, अलमदहु लिल्लाह, उर्दू तर्जुमे में क्या लिखा होता? अगर मदहु अलमदहु लिल्लाह लिखा होता कुरान में, तो तर्जुमे में फिर भी लिखा होता तमाम तारीफ अल्लाह ताला के लिए, हमें तो फ़र्क ही ना पता चलता। लेकिन मदह में क्या चीज़ शामिल नहीं है? अब मैं आपसे पूछता हूँ, मदह में क्या शामिल नहीं है? शुक्र शामिल नहीं है, शुक्र शामिल नहीं है। अच्छा, अगर कुरान कहता अशुक्रुलिल्लाह, अगर कुरान में लिखा होता अशुक्रुलिल्लाह, तो शुक्र तो शामिल होता, फिर क्या शामिल ना होता? तारीफ शामिल ना होती। दोनों तरह से बात आधी रह जाती है। और अगर ये भी कुरान कह देता अलमदहु व शुक्रु, वाह के मायने क्या है अरबी में पता है? और अलमदहु व शुक्रु लिल्लाह, अलमदहु व शुक्रु लिल्लाह, तो फिर तो तर्जुमे में लगता है बात हो गई, तारीफ और शुक्र, तमाम तारीफ और शुक्र अल्लाह ताला के लिए। लेकिन अरबी में एक कायदा है, वो कहते हैं खैरुल कलाम मा कल्ला व दल्ला, बेहतरीन बात वो है जो कम से कम अल्फाज में हो, कम से कम अल्फाज में आप अपना मायना अदा कर दें वो बेहतर है। आप ज़्यादा से ज़्यादा अल्फाज में मायना अदा करते हैं, इसका मतलब है कि आपके ज़खीरा अल्फाज में, आपकी वोकेबुलरी में वो चीज़ें हैं नहीं जिनके लिए आप, जिनको इस्तेमाल करके आप जल्दी से बात कर सकें। आपको बढ़ा चढ़ा के बात करनी पड़ती है, क्योंकि आपको इख्तिसार से, खुलासे से बात करने की कुदरत नहीं है आप में, आप में वो सलाहियत नहीं है। तो खैर, अलमदहु व शुक्रुलिल्लाह लंबा हो गया काम, अलहम्द उससे भी बेहतर है। लेकिन एक और फ़र्क भी है आगे जाने से पहले, अरबी ज़बान में क्योंकि बहुत दिक्कत है, बहुत बारीक ज़बान है, तो थोड़ा थोड़ा सा भी फ़र्क हो ना, जो हमें तर्जुमे में एहसास ना हो जिसका, उन्हें एहसास होता है अरबी में। बहुत सेंसिटिव ज़बान है, बहुत हसास ज़बान है। अगर बीच में वाव डाल दिया अलमदहु व अशुक्रु लिल्लाह, अगर वाव बीच में डाल दिया, तो इस कहने का मकसद ये है कि कुछ चीज़ों के लिए तो मैं अल्लाह ताला की तारीफ़ करता हूँ, कुछ चीज़ों के लिए वो तारीफ़ का मुस्तहिक है, और कुछ और चीज़ों के लिए वो शुक्र का मुस्तहिक है, क्योंकि मैंने शुक्र और तारीफ़ को अलग कर दिया ज़बान में। इसका मतलब है मायने में भी मैंने अलग कर दिया, फ़लसफियाना तौर पर भी मैंने अलग कर दिया। कुछ चीज़ों के लिए मैं शुक्र करने के तैयार हूँ, कुछ चीज़ों के लिए तारीफ़ करने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, अलहम्द में यह मसला नहीं होता। अलहम्द में मैं जिस चीज़ की तारीफ़ करूँगा उसी चीज़ का शुक्र भी करूँगा, जिस चीज़ का शुक्र करूँगा उस चीज़ की तारीफ़ भी करूँगा। और ये भी नहीं कि एक पहले करूँगा फिर बाद में दूसरी करूँगा, और पहले एक ना, एक साथ ही करनी पड़ेगी, एक साथ ही करनी पड़ेगी। दूसरी अजीम बात यह कि मदह, मदह का लफ्ज़ अरबी में, उसमें नीयत शामिल नहीं है। अरबी के लफ्ज़ मद में जब आप लुगत में बहस में लगे, लिसानुल अरब, बहुत बड़ी बड़ी डिक्शनरीज हैं अरबी ज़बान की, हमारी उर्दू और इंग्लिश की तरह की डिक्शनरीज नहीं है जहाँ आपने एक लफ्ज़ देखा और उसका आगे माना देख लिया। नहीं नहीं नहीं, अरबी में एक लफ्ज़ होता है फिर उस पर चार सफ़े की बहस होती है, एक लफ्ज़ पर, फिर दूसरा लफ्ज़ होता है उस पर चार सफ़े की बहस होती है, क्योंकि बहुत बारीक ज़बान है। वो चाहते हैं कि आप समझें एक एक लफ्ज़ को, आप बहुत गहरी तरह समझें। अच्छा, अब
मदह के बारे में जो बात लुगवी उनके जो अहले लुगत हैं उन्होंने कही है कि मदह में नियत नहीं होती, नियत शामिल नहीं होती। मसलन आपने खाना पकाया, मियाँ घर पे आए, दो निवाले खाए, हाँ बड़ा अच्छा खाना है, बहुत अच्छा बनाया आज। शायद उनके दिल में ये बात नहीं है, मदह तो कर दी लेकिन आपको अच्छी तरह से पता है कि आपने नमक जानबूझ के नहीं डाला था, ये सिर्फ तजुर्बा था कि वो कहता है कि नहीं कहता राइट फिर भी मदह कर दी, हमद ना हुई। हमद उस वक्त होती है जब नियत भी साथ में हो, तारीफ की है, शुक्र किया है, लेकिन नियत भी साथ में है, नियत भी साथ में। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह का सो फार जहाँ तक हम पहुँचे हैं अभी तक, जहाँ तक बात पहुँची है, उससे फिर मकसद क्या हुआ कलाम का, इन चीज़ों का फ़ायदा क्या है? फ़ायदा इनका ये है कि हमारा जो नज़रिया है, जिस नज़र से हम दुनिया को देखते हैं, अपनी ज़िंदगी को समझते हैं, जो कुछ मेरे साथ हो रहा है, या तो मेरी जॉब में कुछ मसला चल रहा है, या घर पर कोई मसाइल हैं, या कोई पैसों के मामले में मसले हैं, या सेहत का मसला है, या रिश्तेदारों का मसला है, या ससुराल का मसला है, कोई भी मसला है, तो पहले अल्फाज जो मेरी ज़बान से मुसलमान के तौर पे निकलते हैं वो क्या निकलते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह कहने का मकसद ये है कि जो कुछ हो रहा है मुझे तो उसकी तारीफ़ करनी चाहिए, और जो कुछ हो रहा है मुझे उसका शुक्रगुजार होना चाहिए। यानी अल्हम्दुलिल्लाह कहने के बाद मेरे पास शिकवे की गुंजाइश नहीं रही। या तो हम शिकवे वाले लोग हैं या हम अल्हम्दुलिल्लाह वाले लोग हैं। इससे इंसान की ज़हनियत पे बहुत असर पड़ता है इन अल्फाज से, अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह कोई छोटा सा कलाम नहीं है, और हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह तो उस वक्त भी कहा जाता है जब हमारे दिल में शिकवा हो, शक्ल पर शिकवा हो, क्या हाल चाल है, बस अल्हम्दुलिल्लाह यार क्या बताऊँ फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है, क्योंकि लुगतन लुगत के एतबार से हम्द में नियत शामिल है, हम्द में सच्चाई शामिल है। तो जब अल्लाह ताला कहते हैं ना लिमा तकुलूना मा ला तफअलून, तुम कहते वो जो करते नहीं हो, तुम्हारी ज़बान पर अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारे दिल में नहीं है, तुम्हारी शक्ल पे नहीं है, तुम्हारे ख्यालात में नहीं है, तो यही तो असल शिकवा है अल्लाह ताला का, लिमा तकुलूना मा ला तफअलून। ये शुरू होता है अल्हम्दुलिल्लाह से। सो अब अल्हम्दुलिल्लाह को मैंने इस थोड़े से सेशन में कंपेयर किया है अब तक सिर्फ मदह और सना, और दूसरी तरफ क्या लफ्ज़ था, शुक्र। और अल्हम्दुलिल्लाह इज़ द बेस्ट वे, इससे बेहतर तरीका नहीं है आपको हम्द करने का।